आइए आरआरबी ग्रुप डी के सिलेक्शन प्रोसेस को जानते हैं। पहला आपका सीबीटी होता है, दूसरा फिजिकल टेस्ट होता है, उसके बाद मेडिकल टेस्ट होता है, उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट जारी होती है। सीबीटी में आपके साइंस के 25 क्वेश्चन होते हैं, मैथमेटिक्स के 25 क्वेश्चन होते हैं, रीजनिंग के 30 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, जीएस के 20 क्वेश्चन होते हैं, यानी टोटल 100 क्वेश्चन 100 नंबर के। इसके बाद आपको फिजिकल फिट होना बहुत जरूरी है, नहीं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। मेल कैंडिडेट को 35 किलो का वजन उठाकर 2 मिनट में 100 मीटर चलना होता है बिना गिराए हुए। साथ में आपको 1000 मीटर की दौड़ 4 मिनट 15 सेकंड में पूरी करनी होती है। वही फीमेल कैंडिडेट को 100 मीटर के लिए चलना होता है 20 किलो का वजन उठा के, और साथ में 1000 मीटर की दौड़ 5 मिनट 40 सेकंड में पूरी करनी होती है। तभी होती है आपकी आरआरबी ग्रुप डी में सिलेक्शन पक्की।